अस्सलाम वालेकुम जी। तो आज ये मेरे पास सैमसंग का एंड्रॉयड का फ़ोन है, सैमसंग A10s। तो इसका जो चार्जिंग जैक है, चार्जिंग बेस है, वो काम नहीं कर रहा। तो आज इसकी मैं चार्जिंग बेस, चार्जिंग जैक चेंज करने वाला हूँ। तो साथ ही आपको बिल्कुल इसका ईज़िली बिल्कुल आसान तरीका बताने वाला हूँ कि किस तरह आप बिल्कुल आसानी से बिल्कुल ईज़ी तरीके से अपना जो चार्जिंग जैक है, चार्जिंग पोर्ट है, चार्जिंग बेस है, उसको चेंज कर सकते हो बिल्कुल आसान तरीके से। तो यहाँ पे सबसे पहले इसको मैं खोल लेता हूँ, इसकी बैक वगैरह ओपन करके फिंगर को बचाते हुए बैक खोल के, तो इसका आगे मैं इसके सारे पेच वगैरह खोल लेता हूँ। तो यहाँ पे सारे इसके पेच वगैरह मैं अच्छे से खोल लेता हूँ, स्पीड थोड़ी बढ़ा देता हूँ ताकि जल्दी जल्दी काम हो जाए। तो जो दोस्त मेरे चैनल पर न्यू हो, मैं चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दें, बेल आइकन को दबा दें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। जी, तो यहाँ पे मैं अपना जो चार्जिंग जैक का चार्जिंग वाला मॉड्यूल है उसको बाहर निकाल लेता हूँ। उसको बाहर निकाल के तो यहाँ पे इसको बिल्कुल आसान तरीके से चेक करना आपको सिखा देता हूँ, बता देता हूँ। तो यहाँ पे इसके ऊपर मैं ये वज़न रख लेता हूँ क्योंकि थोड़ा सा वज़न ज़रूरी है। तो इस पे कोई वज़न रख के ये थोड़ी मैं पेस्ट लगाता हूँ। तो पेस्ट लगाने के बाद अभी मैं हीट गन की मदद से इसको थोड़ा हीट करूँगा, गर्म करूँगा, तो अपनी जो चार्जिंग बेस है, चार्जिंग जैक है, उसको बिल्कुल आसानी से रिमूव कर लूँगा, उतार लूँगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने पेस्ट लगाई, पेस्ट लगा के उसको थोड़ा गर्म किया हीट गन की मदद से और इजीली मैंने जैक को रिमूव कर लिया, जैक को उतार लिया। तो यहाँ पे अभी मैं थोड़ी और पेस्ट लगाऊंगा, पेस्ट लगा के तो मैं अपने जो पॉइंट है उनको अच्छे से साफ़ कर लूँगा, अच्छे से रीसोल्ड दोबारा से कर लूँगा। तो पेस्ट लगाने के बाद यहाँ पे मैं काविया और सोल्डर का इस्तेमाल करता हूँ। तो सोल्डर की मदद से मैं अपने जो पॉइंट है, चार्जिंग जैक के पॉइंट है, उनको रीसोल्ड कर लेता हूँ, अच्छे से साफ़ करके सोल्डिंग कर लेता हूँ। तो यहाँ पे इसके पॉइंट अच्छे से सोल्ड करने के बाद अभी मैं ये चार्जिंग जैक इसका ले लेता हूँ। तो चार्जिंग जैक का आपको चेक करवा देता हूँ। तो अभी इसका जो चार्जिंग जैक है उसको लगाने वाला हूँ। तो आपको मैं बिल्कुल आसान तरीके से इसका चार्जिंग जैक लगाना सिखाऊंगा। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं अपने चार्जिंग जैक के जो पॉइंट है उनको सोल्ड कर लेता हूँ, उनके पॉइंटों को अच्छे से सोल्ड कर लेता हूँ ताकि मैं जैक को लगा सकूँ। तो अभी यहाँ पे जैक लगाने के लिए मैं जैक लगाने वाली जो जगह है, सुराख है, उनको खोल लेता हूँ। तो इसके ऊपर मैं काविया अच्छे से गर्म करके रखूँगा, सोल्ड करके रखूँगा, तो इसके जो पॉइंट है बिल्कुल खाली हो जाएंगे। तो यहाँ पे इनको खाली, इनके जो सुराख है बिल्कुल खाली करने के बाद अभी मैं जैक को एडजस्ट करके अंदर लगा देता हूँ बिल्कुल अच्छे से। तो अंदर पॉइंट लगाने के बाद अभी मैं यहाँ पे शोल्डर की मदद से शोल्डर लगा के तो ये पॉइंटों को बिल्कुल यहाँ पे मजबूत कर देता हूँ, अच्छे से सोल्ड करके लगा देता हूँ ताकि जो हमारी चार्जिंग जैक है, चार्जिंग बेस है, जल्दी उतरे ना या हिले नहीं, चार्जिंग लगाते वक्त हिल नहीं जाए। तो इसको मैं अच्छे से यहाँ पे मजबूत करके लगा देता हूँ, ऊपर शोल्डर लगा के तो इनके जो पॉइंट है बिल्कुल अच्छे से लगा देता हूँ। तो यहाँ पे अभी जो इसके चार्जिंग वाले पॉइंट हैं उनको रीसोल्ड करना होगा, साथ मिलाना होगा नीचे वाले पॉइंटों के साथ। तो यहाँ पे मैं चार्जिंग जैक को अच्छे से सोल्ड कर देता हूँ, पॉइंटों को अच्छे से मिला देता हूँ। तो यहाँ पे आपको मैं चेक करवा देता हूँ कि बिल्कुल अच्छे से यहाँ पे सोल्डर की मदद से, काविये की मदद से मैं इनको अच्छे से सोल्ड कर देता हूँ, साथ मिला देता हूँ। तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि मेरे जो चार्जिंग जैक के पॉइंट अच्छे से सोल्ड हो चुके हैं, तो बिल्कुल अच्छे से और लग चुके हैं। तो यहाँ पे इनको बिल्कुल अच्छे से साफ़ कर लेना होता है। तो अभी यहाँ पे मेरा चार्जिंग जैक है जो वो बिल्कुल मुकम्मल तौर पे लग चुका है। तो अभी मैं इसको दोबारा से लगा के चार्जिंग लगा के चेक कर लेता हूँ कि ये चार्जिंग बिल्कुल ठीक कर रहा है। तो यहाँ पे अभी मैं चार्जिंग मॉड्यूल को लगा के तो इसको चार्ज लगा के आपको चेक करवा देता हूँ। जी, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि चार्जिंग जैक बिल्कुल अच्छे से लग चुका है, बिल्कुल मुकम्मल तौर पे लग चुका है और ये अपना जो काम है वो भी बिल्कुल प्रॉपर तरीके से कर रहा है, चार्जिंग कर रहा है। सब दोस्त मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दे। शुक्रिया।